नमस्ते। नमस्ते। ये हमारा बालक है। ये हमारा बालक है। इसको सर्दी खांसी बुखार है। एक सर्दी खांसी बुखार है। इसको हमने बुखार उतारने की दवाई दी। एक हमने बुखार उतारने की दवा दी। क्या ये ठीक किया? क्या ये ठीक किया? नहीं। नहीं। क्यों? क्यों? यहाँ देखो, बोलो। सर्दी करने वाले ये जंतु है, सर्दी करने वाले ये जंतु हैं। जीव जंतु है। जीव जंतु हैं। बहुत छोटे होते हैं। बहुत छोटे होते हैं। उनको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा जाता है, उनको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखते जो उसको 10,000 गुना बड़ा करने पर 10,000 गुना बड़ा करे पर ऐसा दिखता है। ऐसा दिखता है। ये हवा में से हमारे नाक में जाता है। ये हवा से हमारे नाक में जाता है। हाँ, और नाक में जाके हमको बीमार करता है। और नाक में जाके बीमारी फैलाता है। सर्दी वाले से सर्दी वाले से दूर रहो। दूर रहें। एक आदमी का अंतर बीच में चाहिए। एक आदमी का अंतर बीच में चाहिए। 6 फुट अंतर दूर चाहिए। 6 फुट अंतर तो चाहिए। हमको सर्दी खांसी नहीं होगी। तो हमको सर्दी खांसी ना सर्दी हो। वाले से दूर रहो। सर्दी वाले से दूर रह के। ये इसको मारने की कोई दवा नहीं है, इसको मारने का कोई दवा नहीं। लेकिन ये बुखार से मर जाते हैं। ये बुखार से मर जाते हैं। तो बुखार उतारने से बुखार उतारने से हम हमारी बीमारी मारने की ताकत घटाते हैं। बीमारी मारे की ताकत घटाई थी। ऐसा पाप मत करो। ऐसा पाप ना करे। 102 से ज्यादा बुखार हो 102 से ज्यादा बुखार हो और उससे परेशानी हो और उससे परेशानी हो तो ही बुखार की दवा लो। तो ही बुखार की दवा ले। नहीं तो कपड़ा ओढ़ के लेटे रहो, आराम नहीं तो करो। कपड़ा ओढ़ के लेटा रहे, आराम करे के। ठीक है। अगर गीला बुखार ज्यादा लगा अगर बुखार ज्यादा तो लगे गीले कपड़े से बदन पोछो। तो गीले कपड़े से बदन पोछेंगे। हाँ, हमारा बदन हमारे हाथ से गिनो तो हमारे हाथ से 100 हाथ चमड़ी है। 100 हाथ चमड़ी पूरी है। चमड़ी गीली करो। पूरी चमड़ी गीली करो। जब पानी सूखेगा जब पानी सूखेगा चमड़ी ठंडी होगी तो चमड़ी ठंडा होगी। हाँ, माथा गीला करो। माथा गीला करो। आपको आराम होगा। आपको आराम होगी। 3-4 दिन में ठीक हो जाएंगे। 3-4 दिन में ठीक हो जाएगा। बुखार उतारोगे बुखार उतरबा तो जंतु नहीं मरेंगे, जंतु ना मरी, वो बढ़ेंगे वो बढ़िया और पूरा शरीर बीमार करेंगे। पूरा शरीर बीमार करी। ये मत करो। ऐसा ना करे। बुखार ना उतारो। बुखार ना उतारो। 4 दिन में ठीक हो गए। 4 दिन में ठीक होगा। बुखार उतारो। बुखार उतारो। 7 दिन लगेंगे। 7 दिन लगेंगे। बीमारी बढ़ेगी। बीमारी बढ़ेगी। कोई मर भी सकते हैं। मर भी सकते हैं। ये पूरे मुल्क को सिखाओ। ये पूरे मुल्क को सिखाओ। जय हिंद। जय हिंद।